साउंड ऑफ वावेल्स आई। स्वर आई की ध्वनियाँ साउंड ऑफ वावेल आई, स्वर की ध्वनियाँ। ठीक है, आई की फोनिक साउंड छोटी होती है। आई एन क्या बन गया? इन। इन में एक एक कंसोनेंट इसके आगे जोड़ती जाएगी, एक एक वर्ड बनते जाएगा। देखिए, पी आई एन पिन, वी आई एन विन, टी आई एन टिन, एफ आई एन फिन, की आई एन किन, एस आई एन सिन, जी आई एन गिन, डी आई एन डिन। हो गया ना? एक एक वर्ड जोड़ें तो एक एक वर्ड तैयार हो गया ना। इसी तरह से आप लोग भी जोड़ जोड़ के एक एक वर्ड बना सकते हैं। आई जोड़िए, फिर लीजिए कॉन्सोनेंट एक डी। क्या हो गया? ईड। आई डी ईड। ईड पढ़ेंगे ना इसको, ईड। उसके बाद इसके पहले एक एक कॉन्सोनेंट जोड़िए। के आई डी कीड, एल आई डी लीड, वी आई डी वीड, आर आई डी रीड। ठीक, एम आई डी मिड, एच आई डी हिड। एक एक वर्ड तैयार हो रहा है ना। डी आई डी डीड, एन आई डी नीड। हो रहा है ना? इसी तरह से आप लोग भी बनाइए और लाइक सब्सक्राइब करना मत भूलिए। ओके चिल्ड्रन, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के पास। अब यहाँ पे आई लीजिए, आई। उसके बाद यहाँ पे बन गया पी। क्या बन गया? पी। अब जोड़िए, क्या हो गया? इप। अब यहाँ पे का कंसोनेंट जोड़िए इसके पहले। एस आई पी सिप, आर आई पी रिप, डी आई पी डिप, एच आई पी हिप, पी आई पी पिप, एल आई पी लिप, एन आई पी निप, वी आई पी बिप। ठीक है, हो गया ना एक एक वर्ड तैयार। अब फिर से लीजिए आई। आई लीजिए और फिर लीजिए यहाँ पे जी। तो क्या हो गया? इग। इग हो गया ना। अब इसके पहले एक एक वर्ड जोड़िए, नहीं आई मीन एक एक लेटर जोड़िए तो क्या बनेगा? पी आई जी पिग, बी आई जी बिग, जी आई जी जिग, डब्ल्यू आई जी विग, डी आई जी विग, एफ आई जी फिग, आर आई जी रिग, एस आई एन जी सिंग। हो गया ना एक एक वर्ड तैयार। तो इस तरह से आप लोग भी एक एक वर्ड जोड़ते जाएंगे, एक लेटर जोड़ते जाएंगे, एक एक वर्ड तैयार होते जाएगा। ओके चिल्ड्रन, उसके बाद से आता है आई और कौन? डबल एल। ठीक, आई एल और एक एल और। हो गया ना? अब ये डबल एल, आई डबल एल में एक एक लेटर जोड़िए, एक एक वर्ड तैयार होगा। पी आई डबल एल पिल, पहले है बी आई डबल एल विल, पी आई डबल एल पिल, एम आई डबल एल मिल, के आई डबल एल किल, एच आई डबल एल हिल, एफ आई डबल एल हिल फिल, डी आई डबल एल डिल, एस आई डबल एल सिल। हो गया ना एक एक वर्ड तैयार। इसी तरह से आप लोग भी वर्ड तैयार कीजिए और पढ़ना